Cosmo People, helping change. Celeb Rise, talent manager. I welcome you all to session number 4, which is Influencers Insights and Branding Strategies. हमारे साथ दो ब्यूटीफुल गेस्ट जुड़े हुए हैं. मैं उनको इनका इंट्रोडक्शन करके डायस पे इनवाइट करना चाहूंगा. सो फर्स्ट वी हैव रितु नाथानी. सो प्लीज वेलकम द डायनामिक एंड अकम्प्लिश्ड रितु नाथानी विथ एन MBA इन फाइनेंस फ्रॉम पुणे and a career that has taken her from mutual fund distribution in Pune to her hometown of Nasik. Ritu has shown unwavering dedication to the world of finance. But she is not just about numbers and spreadsheets. In 2020, during the lockdown, she embarked on an exciting journey as an influencer, amassing a combined following of 150,000 on Facebook and Instagram. Her journey is a testament to her adaptability and commitment to growth. Without further ado, let's hear from Ritu Nathani. So I welcome Ritu Nathani to the session. Thank you so much, sir. Thank you, Trimay, sir. So yeah. Good morning, ladies and gentlemen. It is my privilege to stand before you today. My name is Ritu Nathani and I come before you as a mutual fund advisor, influencer and a model with passion for finance and a flair for influencing and brand promotion. So in 2017, I embarked on my journey as a mutual fund advisor. Over the years, I have had the privilege of assisting clients in navigating the complex world of finance, guiding them towards sound investment decisions. In 2020, during the challenging times of lockdown, I decided to diversify my interests and ventured into the world of influencing. Starting from ground zero, I dedicated myself to creating content that resonates with my audience. Through dedication, creativity, and genuine engagement, I was able to grow my Instagram profile to an impressive 122,000 followers in 3 years. Initial days were a bit difficult, as I hardly did 2-3 shoots because of my friends had become a makeup artist recently. But later I was home with no influencer or model work for straight 9 months. In those 9 months, I started checking for profiles in my city, did my homework how the influencing field works, and followed their work on Instagram to gain some motivation. Gradually, 9 months later, few photographers checked my profile and started approaching for model work. And since then, I pursued my passion for modeling, lending my image to various brand promotions. This experience has not only allowed me to be the face of several successful campaigns, but has also provided me with a unique perspective on effective brand promotion. Through these diverse experiences, I have learned the value of adaptability, creativity, and the importance of building authentic connections with both clients and followers. In the financial world, it's about making informed decisions. But in the world of influencing, it's about creating content that resonates. So today I'm here to share some insights about my journey, hoping that this would inspire you and have some valuable takeaways for each one of you.
Thank you for allowing me to share a glimpse of my journey. I look forward to connect with each one of you. Thank you so much. Thank you so much, Ritu, for a wonderful introduction of yours and a little bit insight about your journey. Next हमारे साथ गेस्ट जो है वो स्नेहा मोरे, एक इन्फ्लुएंसर है। इंस्टाग्राम में काफी सारे इंफोटेनमेंट वीडियोस वो पोस्ट करते हैं, काफी सारे उनके फॉलोअर्स हैं। So I welcome the next guest, स्नेहा मोरे। यस, थैंक यू सो मच रिमे सर, थैंक्स अ लॉट। और जो सुन रहे हैं, जो यहाँ पे लाइव है मेरे साथ, उन सबका वेलकम करती हूँ मैं टिकट टू बॉलीवुड के शो में। मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि मेरी जर्नी स्टार्ट हुई है टिकटॉक से। आपको पता था लॉकडाउन के पीरियड में बहुत सारी ऐसी लेडीज या गर्ल्स थी जिनको बाहर नहीं जा सकते थे, हम लोग जॉब नहीं कर सकते थे, तो मैंने मेरी जर्नी स्टार्ट की टिकटॉक से। बट थैंक गॉड मुझे बहुत जल्दी, मतलब 1 month में ही मेरे 40-50 के फॉलोवर्स हो चुके थे, सिर्फ एक वीडियो वायरल हुआ था। तो मैं आपको वही बोलना चाहती हूँ कि आपका भी एक वीडियो आप राइट कंटेंट पकड़ के या ट्रेंडिंग कुछ पकड़ के अगर करते हो तो वो जरूर वायरल होता है। देन उसके बाद टिकटॉक बंद हुआ, मैं बहुत डिप्रेशन में चली गई थी क्योंकि अच्छे खासे फॉलोवर्स हो चुके थे कम टाइम में, मुझे अच्छी ब्रांडिंग मिलने लगी थी, पेड भी ब्रांडिंग मिलने लगी थी, बट अचानक टिकटॉक बंद हुआ। बट मैं रुकी नहीं, मैंने इंस्टाग्राम से स्टार्ट किया, मेरे वीडियोस बनाने चालू किए। उसमें थोड़ा मुझे टाइम लगा, लाइक मुझे 5 to 6 months लगे थोड़ा स्टेबल होने के लिए, क्योंकि सब लोग इंस्टाग्राम पर ही टूटते, सब मतलब जितने भी टिकटॉक के फेमस थे उनको फॉलोवर्स मिल चुके थे, लेकिन जो मिडल के थे लाइक हम लोगों के जैसे 40-50 के आसपास, तो उनको स्ट्रगल करना पड़ा बहुत सारा। बट आफ्टर 5 to 6 months में मेरे वीडियो अगेन मिलियन तक पहुंचने लगे, मेरे फैंस ने मुझे सपोर्ट किया और आज मैं आप सबके सामने हूँ। और थैंक यू सो मच कि मुझे इतना सारा प्यार मिला टिकटॉक की वजह से, इंस्टाग्राम की वजह से, और मैं आप सबके सामने हूँ। और आपके क्वेश्चंस या मेरी जो कुछ भी जर्नी है, आई होप आपको बहुत हेल्प होगी। मैं आपको जरूर बताऊंगी कि आपको कैसे ग्रो करना है, मेरी तरह या मुझसे ज्यादा आप जरूर ग्रो करोगे, मैं आपको जरूर हेल्प करूंगी। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच स्नेहा आपके इंट्रोडक्शन के लिए। आपने थोड़ा सा आपका जर्नी बताया कि आपने कौन से प्लेटफॉर्म से शुरुआत की थी और आज आप कहां तक पहुंचे हो। ये काफी इंटरेस्टिंग सेशन है। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो डायरेक्टली बॉलीवुड इंडस्ट्री के साथ इसका संबंध नहीं था, मैंने स्पेसिफिकली ये बोला कि संबंध नहीं था, लेकिन आज की डेट पे अगर आप देखोगे तो एक इन्फ्लुएंसर को लीड रोल भी मिलते हैं जी बॉलीवुड में, फुल फ्लेज फिल्म्स को या फीचर फिल्म्स में लीड रोल ऑफर किया जाता है। तो आज के डेट पे ये स्ट्रेंथ है एक इन्फ्लुएंसर की। सो आई कॉन्ग्रेचुलेट बोथ ऑफ यू कि आपने शुरू किया अपनी आपकी जर्नी और आप यहाँ तक पहुंचे, और हम लोग डेफिनेटली विश करेंगे कि आप इससे भी आगे के माइलस्टोन क्रॉस कीजिए। आगे हम जाते हैं सवालों की तरफ। मैं ये जानना चाहूंगा कि थोड़ा सा अभी एलैबोरेशन में जाएंगे, डिटेल्स में समझेंगे कि आपने एग्जैक्टली अभी ये इस हिसाब से बात करना है कि जो एस्पिरेंट इन्फ्लुएंसर है, और हम लोग बॉलीवुड इंडस्ट्री करियर के लिए क्यों इन्फ्लुएंसर का टॉपिक ले रहे हैं, क्योंकि देर आर अपॉर्चुनिटीज फॉर द इन्फ्लुएंसर्स फिल्म और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में, कमर्शियली काम मिल रहा है और अच्छे खासे लेवल पे मिल रहा है। इसी के लिए हमने ये सेशन को डिजाइन किया स्पेसिफिकली टिकट टू बॉलीवुड इवेंट। हम लोग शुरू करेंगे कि आपकी जर्नी कैसे रही, कहाँ से चालू किया और आपको मोटिवेट किस चीज ने किया। डेफिनेटली ये मत बोलना कि कोरोना आया कुछ करने के लिए नहीं था, मोबाइल था साथ में चालू। डेफिनेटली कुछ ना कुछ एक इंटरनल मोटिवेशन होता है, कुछ ना कुछ एक किसी दोस्त ने बोला होगा, फैमिली ने बोला होगा कि अरे तू ये कर, या फिर खुद ने खुद को कहा होगा, राइट? सो आई वांट टू नो, आस्क यू बोथ ऑफ यू कि क्या मोटिवेशन था आपके लिए और क्यों आपने ये जर्नी को स्टार्ट किया। रितु फर्स्ट। या सो लॉकडाउन में बहुत से मेरे फ्रेंड्स मेकअप आर्टिस्ट बन चुके थे, एज आई सेड अर्लियर। तो उसमें क्या होता था, वो बोलते यार तेरे फीचर्स बहुत अच्छे हैं, हमें मेकअप ट्राई करना है, हमको तेरे आईज एनहांस करने की, ऐसे बहुत सी चीज़ें हुई। सो इवन आई बिकेम मोर कॉन्फिडेंट कि व्हाई नॉट, कि लेट्स ट्राई, कि जो हमारे फ्रेंड्स बोल रहे थे चलो हम भी थोड़ा कर लेते हैं उनको, उनको सपोर्ट करने के लिए इनिशियल डेज पे। तो आई स्टार्टेड दैट वे, बट देन धीरे धीरे मुझे भी समझा कि इट्स नॉट अबाउट फेस, इट्स नॉट अबाउट बॉडी,
but then overall personality you carry. So business के मामले में मेरा already उतना personality उतना aura अच्छे से carry होता था, but then when it comes to front of a camera तो वो थोड़ा मेरे लिए बहुत difficult होता था initial days में कि यार मैं कैसे करूँगी, मुझे उतना कॉन्फिडेंस नहीं आता था frankly, and that is why 9 months also कि दो मैंने स्टार्ट किया दो तीन शूट से इनिशियली, बट देन उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था. पर जैसे जैसे मैं देखने लगी, इंस्टाग्राम पे सर्च करने लगी कि लोग कैसे काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं एग्जैक्टली, नो मैटर उनको उनके पेज पे सारी अच्छी चीज़ें दिख रही होगी बट क्या क्या स्ट्रगल्स गुजरना पड़ता है, ऐसे मैंने दो तीन फ्रेंड्स से भी बात की. एंड सो समहाउ फिर वो मैंने 9 months उतना होमवर्क किया मेरा, एंड देन आई थॉट नहीं बस अब बहुत हो गया, बहुत कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था, बट समहाउ आई हैड टू स्टार्ट, तो फिर मैंने उतना कर लिया स्टार्ट. एग्जैक्टली मतलब शुरू में हेजिटेशन होता है स्पेसिफिकली देखा जाए तो, और थोड़ा सा डर भी लगता है कि वी थिंक अबाउट कि अगर मैं मेरे वीडियोस डालूंगा या फिर फोटोज डालूंगा तो लोग किस तरीके से इसको अडॉप्ट करेंगे या फिर जज करेंगे, यू नो, तो वो एक डर लगा रहता है शुरू तो आज भी रहता है डेफिनेटली. अभी डर इस चीज का है कि उसको रिटेन करना है. करेक्ट. जो रेपुटेशन है या जो पोजीशन हमने रखी है उसको रिटेन करना, ये प्रेशर अभी ज्यादा होता है. उस वक्त पे शुरू करने के लिए प्रेशर था कि क्या जजमेंट है, किस तरीके से रिस्पॉन्ड करेंगे, ये सारी चीजें. स्नेहा मैं आपसे जानना चाहूंगा कि किस तरीके का जर्नी था आपको, क्या मोटिवेशन था आपके लिए ये जर्नी स्टार्ट करने के लिए. सीरियसली सर मैं बताऊ, मैं ना पहले से खुद को लाइक हीरोइन समझती हूँ. लाइक मुझे ऐसे लगता है कि कोई आपको बोले ना बोले, आपको खुद में वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए. कि जैसे बहुत से लोगों को पता होता है कि मुझे ये बनना है, मुझे ये बनना है. मुझे पता था कि मुझे एक्टिंग में डांसिंग में ही कुछ करना है. फिर मैंने मेरी जर्नी टिकटॉक से स्टार्ट की, उसके बाद मेरे वीडियो वायरल्स होने लगे. मैं वही बता रही हूँ कि उसके बाद मुझे इंस्टा पे थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ा लाइक 5 to 6 months, बट वहाँ पे एक अच्छी बात ऐसी हुई कि जैसे मेरा वीडियो वायरल हुआ फर्स्ट वीडियो, उसके बाद ही मुझे इंडस्ट्री से लाइक मराठी इंडस्ट्री से वीडियो एल्बम्स के लिए पूछना स्टार्ट हुआ. फिर मैंने एक वीडियो एल्बम्स किया, उसके बाद मैंने एक मराठी फिल्म की जिसमें मैंने आइटम सॉन्ग किया जिसका पोस्ट प्रोडक्शन अभी शुरू है. तो उसके बाद मुझे फिर कॉल आया, उसके बाद मुझे फैशन शोज के लिए कॉल आने स्टार्ट किए. मुझे इतना पता है और मुझे सबको ये बताना कि एक कॉन्फिडेंस आप खुद में एक रखो कि मैं जो कुछ भी करूंगी वो मुझे बेस्ट करना है. क्योंकि हम लोग थोड़ा सा ऐसे होता है ना मन में वो नर्वसनेस, फिर फेस पे दिखना, फिर जब हम लोग पोजेस देते हैं या रील्स करते हैं तो उस पे वो दिखना, वो होता है. वो मुझे एक्सपीरियंस है. लाइक मैं एक बड़े ब्रांड के साथ काम कर रही थी, अमेजोन के साथ, तो मुझे बहुत रिटेक हुए. फिर उसके बाद मैंने सोचा कि यार मैं वीडियो तो करती हूँ, जब मैं रिंग लाइट पे मोबाइल रखती हूँ और जब मैं डांस करती हूँ तो मैं कितना फ्री महसूस करती हूँ. तो अभी मैं ये सोचूंगी कि मेरे सामने कोई लोग नहीं है और कुछ नहीं, मुझे बस अच्छे कपड़े पहनने हैं और मुझे डांस का शौक है, रील्स का शौक है, तो मुझे बस वही करना है. तो मैंने वही समझा और सब अदृश्य थे उस वक्त मेरे लिए, और मैंने इतना अच्छा टेक दिया कि सबने मेरे लिए क्लैप किया. तो वो मैंने मेरे दिमाग में रखा. उसके बाद जस्ट लेटेस्ट मैंने अभी एक शूट किया है, बड़े मतलब बिग बजट सॉन्ग किया है मैंने अभी, तो उसमें भी वो जो मेरा कॉन्फिडेंस था वो मैंने कभी नहीं छोड़ा. थोड़ा प्रॉब्लम मुझे हुआ लाइक कभी कपड़ों की वजह से, अरे थोड़ा सा ऑकवर्डनेस, लेकिन अभी ऐसे बिल्कुल नहीं है. तो यहाँ पे जो भी है, जितने भी है मेरे साथ जुड़े हैं, जो भी टीम है, मुझे बस वही बोलना है कि आपको एक छोटे से स्टार्ट की जरूरत है. सब लोग आप लकी हो कि आपको ये प्लेटफॉर्म है लाइक टिकट टू बॉलीवुड. हमारे वक्त तो ये सब नहीं था, कोई गाइडेंस नहीं था हम लोगों के लिए. जस्ट कैमरा लिया एक, और तभी मोबाइल भी मेरे पास ओप्पो था, मैंने ओप्पो से स्टार्ट किया. फिर जब मुझे ब्रांड्स आना स्टार्ट हुए, स्टार्टिंग में तो मैं बार्टर करती थी, फिर पेड हुआ और मैंने मेरे इनकम से आईफोन खरीदा. वो मेरे लिए सबसे ज्यादा खुशी थी कि लाइक मुझे हीरोइन बनना है, मुझे काम आने स्टार्ट हो रहे. लाइक मैं फिर ये नहीं सोच रही हूँ कि मुझे बड़ी फिल्में मिल रही है या नहीं या कुछ. बस आपको जो प्लेटफॉर्म मिल रहा है, आपको जो गाइडेंस मिल रहा है, आप उस पे चलिए धीरे धीरे. मतलब जैसे कि अभी टिकट टू बॉलीवुड है, ये एक हम लोगों को एक दूसरे के साथ जोड़ रहा है. वैसे ही जो बड़े बड़े ब्रांड्स होते हैं वो अपने पास चल के नहीं आते, हमको उन तक कैसे पहुंचना है. तो जो एजेंसीज होती है उनको मेल करना है, या तो फिर आप क्लियरली आपका मेल आईडी मेंशन कर दीजिए या जिस पे भी आपके साथ कॉन्टैक्ट हो सके.
ऐसे जरूरी नहीं कि आपके फॉलोवर्स बहुत ही होने चाहिए तभी आपको काम मिलता है, नहीं। आपका काम आपके फेस एक्सप्रेशन से, आपके बॉडी लैंग्वेज से, आप क्या करते हो उससे आपका काम बोलता है। आपका एक भी वीडियो जिसको मतलब लाइक नहीं है, जैसे 100-200 इनफ है, बट वो वीडियो प्रॉपर वे से पहुंच रहा है या नहीं, वो आपके लिए देखना ज्यादा जरूरी है। लाइक आप कोई मुझे ऐसे बोला कि आप जैसे फैशन में काम कर रहे हो, आप मेकअप आर्टिस्ट हो यहाँ पे, या वीडियो क्रिएटर है, इन्फ्लुएंसर है, आप 3-4 वीडियोस हर एक फील्ड में ऐसे बना के रखिए कि जो एजेंसीज होते हैं, जो आप तक कनेक्ट होते हैं, तो आप उनको मेल कर सकते हो आपके रेडी वीडियोस, ताकि वो आपको उठा सके। ऐसे नहीं कि आपके पास तो अभी कुछ नहीं यार, फिर अभी मैं नहीं। आप अगर आपको इसी फील्ड में करियर करना है, आप सीरियस हो, तो आप थोड़ा टाइम निकालो अपने जॉब से, काम से, किसी भी चीज से, और एक 5-6 वीडियोस बना के रखिए। लाइक डांस में बना के रखिए, या फेशियल एक्सपीरियंस एक्सप्रेशंस में ज्यादा एक्सपीरियंस हो तो आप फेशियल एक्सप्रेशंस के आपके वीडियोस बना के रखिए, या जो भी जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो। और आप बीच में जैसे एजेंसीज होती है बड़े बड़े ब्रांड्स की, आप उनको मेल कीजिए, या आपके वीडियोस उन तक कैसे पहुंचे। ये आप ऐसे मत सोचिए यार मैं तो काम कर रही हूँ या काम कर रहा है, मेरे वीडियो क्यों नहीं चल रहे, वीडियो क्यों नहीं चल रही, इससे ज्यादा आपको अच्छा प्लेटफॉर्म क्यों नहीं मिल रहा है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अच्छा प्लेटफॉर्म मिलने के लिए आप वो चीज में बेस्ट कीजिए। जरूरी नहीं है कि आपको आईफोन ही होना जरूरी है या प्रोफेशनल कैमरा ही, नहीं, आपकी क्वालिटी प्रॉपर होनी चाहिए। शूट से पहले थोड़े प्रोटोकॉल्स होते हैं, लाइक कैमरा क्लीन करना, आपकी वॉइस ठीक से आ रही है या नहीं, ये सब प्रोटोकॉल्स ठीक से करके आप वीडियोस बना के आप अच्छे प्लेटफॉर्म पे, मतलब लाइक इंस्टाग्राम तो बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, उससे ही मैं आप तक या सब तक पहुंचूं, तो अच्छे वीडियोस आपके प्लेटफॉर्म पे डाल के आपको जरूर चांस मिलेगा, ये मेरी 100% गारंटी। बस यही कि वो कॉन्फिडेंस कैरी कीजिए, आप ट्रेंडिंग में जाइए, ट्रेंड क्या चल रहा है वीडियोस का, ऑडियो का, डायलॉग्स का, वो ट्रेंड कैरी कीजिए और वो ट्रेंड पे करिए, तो सक्सेस आपको जरूर मिलेगी। और सर आपको और कुछ बोलना है या मैं कंटिन्यू बोलते जा रही हूँ तो प्लीज मुझे बताइए, क्योंकि मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और मेरी जर्नी सच में बहुत, मुझे ऐसे लगती है कि मैं सबके साथ शेयर करके उनको भी आगे बढ़ाने की कोशिश करूँ, पुश करूँ, सो दैट्स वाई मैं कोशिश कर रही हूँ। तो सॉरी आप बोलिए अभी। नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं, यू नो जैसे आपने स्टार्ट किया कि मैं ये सोचती हूँ कि मैं हीरोइन हूँ, वो अप्रोच होना हर इंसान को जरूरी है। इट इज नॉट अबाउट इन्फ्लुएंसर के लिए। अगर आप आपके लाइफ के हीरो या हीरोइन खुद को नहीं समझते तो वो कहीं ना कहीं पे अफेक्ट करेगा आपके अचीवमेंट्स पे, आपके ड्रीम्स के ऊपर। और आप आपके क्रिटिक भी बनते हो तो वो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिक होना जरूरी है, कि उसको समझना और उस हिसाब से ट्रीटमेंट देना कि मुझे इम्प्रूव करना है और मेरा कॉम्पिटिशन दुनिया के साथ नहीं है, मेरा कॉम्पिटिशन सिर्फ मेरे साथ है। Right. तभी आप लाइफ में प्रोग्रेस कर सकते हो। तो और दूसरी जो आपने बोला कि आप बात करते जाओगे, वही तो काम है आपका कि आप इन्फ्लुएंसर हो तो तभी ऑडियो जॉब। उन लोगों तक वो बात पहुंचनी चाहिए, उनको भी मतलब मिलना चाहिए ये कि नहीं यार हम भी कर सकते हैं, और वो कर सकते हैं, ऐसे नहीं है कि कोई नहीं कर सकता। एग्जैक्टली, और कैसे कि एकेडमिक स्किल है कि भाई साइंस पढ़ना है, मैथ्स पढ़ना है, एक्टिंग पढ़ना है, मॉडलिंग करना है, ये करना है, वगैरह, इसके सारे के लिए फिल्म एकेडमीज या यू नो अलग अलग एजुकेशन इंस्टीट्यूशन। इन्फ्लुएंस के लिए कहाँ पे है? सो यहाँ पे जो दो लोग बैठे हुए, ये इन्फ्लुएंस के स्कूल है, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। दो स्कूल की जहाँ से आप आपकी इन्फ्लुएंसर की जर्नी की पढ़ाई कर सकते हो। चले हम लोग आगे क्वेश्चन पे जाते हैं। मैं रितु को पूछना चाहूंगा, रितु अगर आपके पूरे जर्नी में कभी भी अलग अलग टाइप्स के एक्सपीरियंस आए होंगे, यू नो कुछ बुरे भी, कुछ अच्छे भी, कुछ मोटिवेट करने के लिए भी या फिर कुछ डीमोटिवेट करने के लिए, तो कुछ एक्सपीरियंस जो आप शेयर कर पाओगे जिससे कि जो एस्पिरेंट इन्फ्लुएंसर है उनको एक थोड़ा सा ग्लिम्स मिले कि ये सारी चीजें भी होती है एंड हाउ दे कैन टैकल। हर फील्ड में एक अच्छी साइड होती है, एक बुरी साइड होती है, सो इज विथ आर फील्ड ऑल्सो। अब क्या होगा कि जब आप इनिशियली शूट करना शुरू करोगे, पीपल वुड ऑलवेज बी देयर हु वुड अप्रिशिएट यू, हु वुड सपोर्ट यू, एंड देयर वुड बी पीपल हु वुड ऑलवेज क्रिटिसाइज यू कि ये क्या किया, ये इतना रिवीलिंग क्यों पहना है,
तो वो नेगेटिव कमेंट्स आपको जरूर बुरा लगेगा। मुझे भी खुद को भी बुरा लगता था कि जब यार इतने नेगेटिव कमेंट्स आ रहे हैं, क्या करना चाहिए, बंद कर देना चाहिए क्या पेज, करना ही नहीं है। ऐसे बहुत बहुत टाइम बार ऐसा हुआ कि नहीं यार जाने दो, हम अभी नहीं करते, हम हमारे बिजनेस पे फोकस करते, कुछ नहीं करना है ऐसे। बट देन सी आई फील कि वो बुरा मान के लेना जो है, वो इमोशन आप कहीं मिटा नहीं सकते। सो वॉट यू कैन डू इज कि वो एक दो घंटा या छः घंटा रोलो वो चीज़ पे, बट द वेरी नेक्स्ट मिनट यू हैव टू राइज अप अगेन लाइक अ फीनिक्स, एंड आपको वो चीज़ को कॉन्कर करना है और वो लोगों को रॉन्ग प्रूफ करना है। चलो लोगों को रॉन्ग प्रूफ भी नहीं करना होना, पर खुद के लिए करो, खुद तुम खुश होना वो शूट करके, तुमको सेटिस्फैक्शन मिले ना कि जो तुमने वो प्लान किया था वो शूट, या जो तुमने वो वीडियो प्लान किया था वो वैसे सक्सेसफुल हुआ है। सो बी हैप्पी फॉर दैट। लोगों का छोड़ दो, लोग आएंगे आपको अप्रिशिएट करेंगे, लोग आएंगे आपको बुरा मानेंगे, एंड देर वुड बी ऑलवेज कॉम्पिटिशन एंड देर वुड बी ऑलवेज जेलिसी। सो जैसे मैम ने भी सही कहा कि तुमको खुद को हीरोइन और खुद को हीरो समझना है। सो मेरे केस में भी ऐसे बहुत बार हुआ कि कुछ जब रील्स मेरे वायरल हुए तो आपको आधे लोग आपको ऐसे मिलेंगे अप्रिशिएट करने के लिए, आधे लोग लाइन मारने के लिए मिलेंगे, आधे लोग क्रिटिसाइज करने के मिलेंगे कि ये क्या है, ये लड़कियाँ यही चीज़ें करती है, ऐसे ही लोगों को अट्रैक्ट करती है, तो फिर बाद में खुद ही ब्लेम करते हैं कि तुम्हारे साथ ऐसा हुआ वैसा। सो ऐसी बहुत सी चीज़ें हुई मेरे साथ, आज तक होती आई है। जितनी बार भी मैं रील डालूंगी आपको हर इसमें कोई ना कोई तो कमेंट ऐसा मिलेगा, बट देन सी वो एक मोटिवेशन अब बन गया है मेरे लिए कि चलो इनको ऐसा लगता है ना, ठीक है, पर मैं मेरे सेटिस्फैक्शन के लिए काम करूँ, मैं खुश हूँ वो काम करके तो मैं उसमें खुश हूँ। तो मैं लोगों का नहीं देखती हूँ कि लोग कितने कमेंट कर रहे हैं, कैसे कमेंट कर रहे हैं। एंड डेफिनेटली आपका फ्रेंड्स और फैमिली सर्कल है वो हमेशा आपको पुश करेगा कि नहीं जाने दो, छोड़ दो, यू हैव टू ट्राई समथिंग एल्स, चलो ये नहीं लग रहा है तो ट्राई समथिंग एल्स। तो ऐसे बहुत लोग रहेंगे आपको पुश करने के लिए, एंड स्पेशली आपके फ्रेंड्स और फैमिली की, जो हमेशा आपको सपोर्ट करेंगे, नहीं आपको करना ही चाहिए, यू शुड गो अहेड, आपको कोई भी हेल्प लगेगी तो आप अपने डेफिनेटली डायरेक्टली अपने फ्रेंड्स और फैमिली से मांगना चाहिए। एंड रही बात मेरी, तो मैं लकीली ऐसा हुआ कि आज तक मैं कभी काम लेने नहीं गई किसी से, मेरे को हमेशा काम खुद से आने लगा था। तो डेफिनेटली वो 9 months मेरे लिए एक ट्रॉमा था कि मैं कभी भी क्वेश्चन मार्क था कि वेदर मेरे को कंटिन्यू करना चाहिए कि नहीं, बट जो मेरे फ्रेंड्स थे उन्होंने मेरे को बहुत पुश किया कि नहीं करो, इट्स न्यू, आपको थोड़ा टाइम लगेगा, अब मेरे लिए एकदम से न्यू था। तो फिर एटलीस्ट उन्होंने मुझे हेल्प किया और उतना पुश किया कि नहीं तुमने करना चाहिए, करना चाहिए, एंड तब जाके फिर आई एम स्टिल, मेरे को अभी भी डर है कि वो उतना मेरा प्रोफाइल कैसे रिटेन करते आएगा, बट देन आई एम ट्राइंग माई हार्ड, आई एम स्टिल इन अ लर्निंग फेज एंड आई ऑलवेज लर्न न्यू थिंग्स कि क्या नया ट्रेंड है क्या नहीं। सो आई फील कि तुमने जो कमेंट्स आते हैं या जो लोगों के क्रिटिक्स आते हैं या जो लोगों के अप्रिसिएशन आते हैं, आप वो चीज़ को पॉजिटिवली लेके आप आगे बढ़िए, एंड डेफिनेटली आपको खुद को हीरोइन या हीरो समझना चाहिए। या काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि आपकी जर्नी क्या है, आपका एक्सपीरियंस क्या है, पिटफॉल्स तो रहने वाले हैं और वहाँ से सीख के आपको खड़े रहना है अपने खुद के लिए और आपका जो भी गोल है, आपके जो भी ड्रीम्स है उसको अचीव करना है। स्नेहा, मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा कि अगर इन्फ्लुएंसर को कुछ भी डीमोटिवेशन आता है या फिर कुछ भी गलत कमेंट्स आते हैं, तो क्या उसको रिप्लाई करना चाहिए, इग्नोर करना चाहिए, या फिर उसको किस तरीके से ट्रीट करना चाहिए? और ये एक चीज, और दूसरी चीज, क्या ऐसा कभी हुआ है कि जिसकी वजह से कुछ लीगल कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट हुए या फिर टेक्निकली भी हमारे अकाउंट्स हैक होते कभी, या कुछ अनवांटेड डेटा या फिर अनवांटेड पोस्ट होता है, तो ऐसे कुछ एक्सपीरियंस आपके जर्नी में आए? बहुत सारे, और सर आपको बोलूं, ये एक्सपीरियंस ना इन्फ्लुएंसर के जर्नी में आते हैं, ये कैटरीना केफ, ऐश्वर्या राय, इनके जर्नी में, मतलब उनको कोई ऐसे, उन्होंने कैसे भी साड़ी पहनी या कुछ भी ड्रेसेस पहने तो उनको बिल्कुल भी कुछ नहीं बोला जाता, क्योंकि वो हीरोइन है और उनके ही सॉन्ग पे अगर हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं, वो स्टाइल में कुछ कर रहे हैं, तो हमको बहुत बोला जाता है कि यहाँ से ये दिख रहा है या वहाँ से वो दिख रहा है, या आप ऐसे क्यों, आप उनको नहीं बोल सकते, हम इन्फ्लुएंसर को ही बोलेंगे। हम इन्फ्लुएंसर है, हम इन्फ्लुएंस करते हैं, हम वो करते हैं हमारी वजह से, और इसीलिए तो ब्रांडिंग उनको नहीं जाती है, बड़े बड़े उनकी तो प्राइस बहुत ज़्यादा हाई होती है, तो हमारे पास आती है इन्फ्लुएंसर के पास कि आप ये प्रोडक्ट दें,
यूज कीजिए, इनके रिव्यू दीजिए, ये कीजिए, इसीलिए तो हम इन्फ्लुएंसर है। तो हम लोगों को गलत गलत कमेंट्स आते ही है, स्टार्टिंग में बहुत आते थे। जैसे मैंने एक वीडियो किया था, उसमें मैंने गोल्डन कलर की लेगिंग्स पहनी थी और ग्रीन टॉप, बाप रे उसमें तो मुझे इतने खराब लाइक आपने कुछ पहना ही नहीं है, पहनना भूल गई हो क्या नीचे से, मतलब मैं लिटरली रोई। और फिर मैंने बोला, और मैंने पूरा वीक वीडियोज ही नहीं बनाए मैंने, और जो मेरे अच्छे फॉलोअर्स थे वो मुझे कमेंट्स करते थे, मैम वी आर वेटिंग फॉर योर वीडियोज, आप वीडियो क्यों नहीं अपलोड कर रहे हो मैम, ऐसे क्यों। तो मैंने सोचा अरे कुछ गलत लोगों की वजह से, कुछ अच्छे लोग भी है जो मुझे अप्रिशिएट कर रहे, तो मैं ऐसे क्यों कर रही हूँ। फिर मैंने वो रोना छोड़ा, मेरे मम्मी ने भी बोला ठीक है यार तुझे पता है ना। तो बट मैंने सिर्फ पिन करके एक ही कमेंट्स वहां पे, सिर्फ मुझे वो क्लियरिफिकेशन करना जरूरी था कि मैंने बोला कि आप लोगों को नहीं दिख रहा है क्या, मैंने गोल्डन कलर की लेगिंग्स पहनी है, प्लीज देखिए, या अगर आपको नहीं दिख रहा है तो आपकी ही आंखें खराब है और मुझे ही नहीं, मतलब आप बंद कीजिए सबको ऐसे बोलना। और वो कमेंट मैंने पिन करके मेरे कमेंट्स में डाल दी। बट उसके बाद फिर मेरे वीडियोज करती थी और मैंने ऑब्जर्व किया कि यार अच्छे भी अगर आप वीडियोस कर ही अच्छे ही करते हो, बट समटाइम्स होता है कॉस्ट्यूम में कुछ ऊपर नीचे, तो तभी भी खराब आते ही है। और आप पूरा ढक के भी वीडियो कर रहे हो ना, इतना पोलो नेक पहन के भी, तभी भी आपको गलत कमेंट्स आ ही रहे। सो मैं यही एक गाइड करना चाहती हूँ सबको कि आप गलत कमेंट करना या सुनना बंद कर दीजिए, देखना पढ़ना क्या होता है, अगर आप वीडियो के कमेंट्स ऑफ कर देते हो तो ऐसे होता है कि जो अच्छे कमेंट्स करने वाले हैं या जो अप्रिशिएट करने वाले, जो आपको अच्छा बताते मैम इस पे अगर ये करते तो अच्छा होता है, तो वो हमको नहीं मिल रहा है ना। तो 100 में से अगर 10-20 गलत कमेंट करने वाले हो तो उसमें से बाकी के अच्छे कमेंट्स करने वाले हो उनका तो नुकसान है, अपना भी नुकसान है, हम लोग इतना अच्छा रील्स कर रहे हैं। या तो सबसे पहला जो गलत कमेंट्स कर रहे हैं वो करते ही रहेंगे, वो सिर्फ अपने वीडियो पे है कि वो हर उनका अगर आप आईडी चेक करोगे, जैसे मैंने देखा है गलत कम, तो हर किसी के वीडियोज पे गलत ही कमेंट करते हैं, तो वो आप छोड़ ही दीजिए। और आपने रिमेश सर क्या पूछा मुझे कि गलत कमेंट्स राइट, और जैसे लीगल, यस लीगल्स प्रॉब्लम होते हैं या नहीं, हाँ होते हैं। मुझे एक दो लाइक कॉपीराइट्स पे आया था, जब मैंने वो आईडी देखा तो वो फेक था। ऐसे कुछ नहीं है कि आप सोचोगे कि आपको कॉपीराइट प्रॉब्लम आएगा या लीगल्स प्रॉब्लम आएगी, ऐसे तो नहीं होता है मोस्टली। हाँ अगर आप किसी को क्रेडिट नहीं देते हो, लाइक मैं किसी का ब्रांड यूज कर रही हूँ मेरे वीडियो में और उसको वो नीचे क्रेडिट नहीं दे रही हूँ, तो उस पर आपको प्रॉब्लम आ सकता है, लेकिन वो प्रॉब्लम इतना कुछ बड़ा नहीं है। आपको पर्सनल मैसेज किया जाता है लाइक कि आपने हमारा ऐसे ऐसे ब्रांड यूज किया है बट उसको क्रेडिट नहीं दिया है, बस इतना ही। बड़ी प्रॉब्लम्स ऐसी कुछ नहीं आती है, बड़ी प्रॉब्लम सिर्फ एक ही आती है वीडियो क्रिएटर्स या इन्फ्लुएंसर को, वो है स्ट्रगल। आपको बहुत ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है, हर किसी का स्ट्रगल ऊपर नीचे होता है, सेम नहीं होता है। लाइक जैसे मैंने स्ट्रगल किया है तो मुझे ये प्रॉब्लम नहीं, मुझसे ज्यादा प्रॉब्लम्स आई होगी या आती होगी, वो कैसे हैंडल करते, मैं जैसे हैंडल कर रही हूँ लाइक मैं नेगेटिव कमेंट्स को कम्प्लीटली अनदेखा कर देती हूँ, अदृश्य मेरी नज़र में अनदेखा। हाँ बट उससे मैं कुछ सीखती हूँ, लाइक मुझे ज्यादा मेंटली थोड़ा सा डाउन फील हो रहा है तो मैं रिस्ट्रिक्ट कर देती हूँ उन पर्सन को, मैं ब्लॉक नहीं करती हूँ, क्योंकि क्या होता है ब्लॉक करने से फिर आपके फॉलोवर्स में भी फिर वो डाउन पीरियड आता है। तो मैं आपको भी बोलती हूँ, अगर आपको किसी की कमेंट्स की वजह से प्रॉब्लम हो रहा है या थोड़ा मेंटली प्रेशर हो रहा है तो आप रिस्ट्रिक्ट कर दीजिए। अपने सेटिंग में इतने ऑप्शंस है ना, अगर आप बैठ के एक बार प्रॉपरली सर्च करोगे आपका अकाउंट आपका सेटिंग, तो आपके हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो आपको उधर ही मिल जाएगा। लाइक राइट वे से मेंशन करना, टैग करना, क्रेडिट किसको कितना देना है, आप किस क्या यूज कर रहे हो, किसका ऑडियो क्या यूज कर रहे हो, हैशटैग्स क्या यूज करना है, अगर आप ये प्रॉपर वे से करोगे ना तो आपको मुझे नहीं लगता है कि कुछ प्रॉब्लम होगी, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बस हाँ कि क्रिटिसाइज करने वाले लोग होते हैं, आपको उनको फेस करना है। मैं फेस करती हूँ और मैं फेस करके मुझे जो अचीव करना था मैं अचीव करने लगी हूँ। लाइक जैसे मैं अभी सॉन्ग्स कर रही हूँ, अभी मैं फिल्म्स करना मेरा स्टार्ट हुआ है, जल्दी रिलीज होगी, तो ठीक है। अगर आप ये करना बंद कर दोगे ना फेस करना, या रोने बैठेंगे हम लोग, या जैसे मैं रोते बैठी थी, मैंने 1 वीक वीडियोज ही करना बंद कर दिया, तो वो गलती आप बिल्कुल मत कीजिए। मुझे बताने वाला गाइड करने वाला कोई नहीं था, आपको गाइड करने के लिए प्लेटफॉर्म है, हम लोग है, हम आपको बताते हैं, तो आप बिल्कुल भी ये मत कीजिए। वीडियो बनाना स्टॉप मत कीजिए, उल्टा ज्यादा वीडियो बनाइए। अगर आप एक पोस्ट कर रहे हो तो आप 2 पोस्ट कर दीजिए, क्योंकि जो आपको गलत बोल रहे हैं उनको भी समझना चाहिए कि नहीं ये बंदी या ये बंदा भाई रुकने वाला तो है नहीं।
ये तो आगे ही जाएंगे, वही आईडी या वही आपको गलत करने वाले एक दिन अप्रिशिएट करेंगे। मैंने वो देखा है, मेरे वो स्क्रीनशॉट निकाले कि जो मुझे हमेशा बोलते थे आप ऐसे क्यों कर रहे हो, ऐसे क्यों कर रहे हो, 15 डेज के बाद वही बंदा मुझे बोल रहा, वाव मैम यू आर ऑसम, यू लाइक, मतलब आप माधुरी दीक्षित की तरह, मतलब ऐसे बोलते हैं। तो वो भी मेरे लिए सरप्राइज था कि ऐसे भी लोग होते हैं यार। ऐसे एक्सपीरियंस आप सबको आया होगा, तो मुझे तो ये सब एक्सपीरियंस आए हैं मेरी जर्नी में, और आगे भी आएंगे तो ऐसे ही आपको भी हैंडल करना है, मैं तो ऐसे ही हैंडल करती हूँ। राइट रीम, आपको भी, रितु रितु आपको भी ऐसे एक्सपीरियंस आए होंगे, है ना, जो आपको गलत बोल रहे हैं वो बाद में आपको बोलेंगे वाह मैम आप कितना अच्छा कर रहे हो, वाह कितना मस्त कर रहे हो मैम आप। तो आपको रुकना नहीं है गाइस, बिल्कुल भी आपको रुकना नहीं है। आपको, आप एक कमेंट, एक वीडियो पोस्ट कर रहे हो, आपको चार वीडियो पोस्ट करने हैं, और आपको चार ही पे अगर ये आ रहे कमेंट्स आ रहे और आपको लग रहा है कि आपको मेंटली थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रहा है, तो आप रिस्ट्रिक्ट कर दीजिए, आपके पास बहुत ऑप्शन है। एक बार आप अपनी सेटिंग प्लीज प्लीज चेक कीजिए, आप मुझे थैंक यू बोलोगे कि सीरियसली आपको किसी को ब्लॉक करने की जरूरत नहीं, किसी को कुछ जरूरत नहीं, बहुत से ऑप्शन है हमारी सेटिंग में जिसको मैंने यूज किया है और मैं हैप्पी हूँ, तो आप भी वो कीजिए, आपको जरूर हेल्प मिलेगी। यस रीमा सर, शायद आपका वीडियो पॉज है। हेलो सॉरी, तो आपको मतलब सक्सेस, जैसे लाइक मुझे सक्सेस मिली इंस्टाग्राम पे, तो आप भी टिकटॉक पे थे? नहीं, मैं डायरेक्टली इंस्टाग्राम से शुरू किया। मुझे ऐसे लग रहा है कि अपने साथ जो भी देख रहे हैं ये, या अपने लाइफ में जो भी है, वहाँ उसमें बहुत से क्रिएटर्स ये टिकटॉक से होंगे ही होंगे। हाँ, उसके तो बाद ट्रेंडिंग भी था एंड पीपल आर वेरी फॉन्ड कि नहीं चलो डांस करते हैं, वो सॉन्ग्स पे गाते हैं, वो पीपल आर वेरी फॉन्ड कि करना चाहिए टिकटॉक पर। मुझे और यहाँ पे वही एक चीज सिर्फ बतानी कि इंस्टाग्राम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है ना कि यहाँ पे मतलब हर कोई वीडियो क्रिएटर इन्फ्लुएंसर है ही है, लाइक गांव में से लेके बड़े बड़े शहरों में से लेके मिडिल क्लास सब लोग वीडियोस बनाते हैं। तो किसी का वीडियो यू वायरल हो जाए या किसी का चल ही नहीं रहा है, अच्छे क्वालिटी से कर रहे फिर भी नहीं चल रहा है, तो ये हो सकता है। तो हमको बिल्कुल भी डाउन फील नहीं करना है, राइट, हमको अपने वीडियो बनाते ही रहने हैं और अच्छे क्वालिटी पे बनाने हैं। हमको सेटिंग्स में जाके जो कुछ भी सेटिंग्स होते हैं उसको ऑन करना है, जो अगर डिस्टर्ब लग रहा है उनको रिस्ट्रिक्टेड करना है, तो अपने पास बहुत ऑप्शन है। तो इसके बाद गाइज आप ज़रूर अपने प्रोफाइल में जाइए, एक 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 ऑप्शंस देखिए, सेटिंग्स देखिए, उसके बाद आप देखना कि आपको भी कितना सक्सेस मिल रहा है, कि बहुत से ऐसे सेटिंग्स होते जो ऑन किए ही नहीं होते, तो वो सेटिंग्स कीजिए। हैक होने का ये रहता है कि टू फैक्टर वेरिफिकेशन ऑन करना चाहिए स्पेशली, बहुत जरूरी है वो, बहुत जरूरी है जी। हैक की वजह से अभी मुझे याद आया, लाइक मेरा अकाउंट, जैसे रिमेश सर ने बोला कि वो हैक, जी हाँ, मुझे अभी मेल, मैंने मेल और व्हाट्सएप ये अटैच, अगर कोई मुझे मेरा अकाउंट हैक करने की कोशिश कर रहा है, तो मैंने सेफ्टी में वो रखे, वो ऑप्शंस आते हैं आपको इंस्टा पे, राइट। तो मुझे अभी मेल में आया कि अगस्त से लेके 3-4 बार लॉगिन करने की कोशिश की है, ये आप ही हो, तो मैं शॉक थी। उसके बाद, उसके पहले, इससे पहले मैंने बड़े बड़े क्रिएटर्स के वीडियोस देखे कि वो रोते हुए कि मेरा अकाउंट हैक हो गया है, मुझे हेल्प कीजिए। अरे अगर एक बार आपका अकाउंट हैक हो गया तो फिर से इतने फॉलोअर्स गेन कोई इजी चीज नहीं है, फिर से उतनी मेहनत करना। तो गाइज आप प्लीज प्लीज वहाँ पे ऑप्शंस होते हैं सेटिंग में, आपका व्हाट्सअप नंबर, अगर बहुत से लोगों को ऐसे लगता है अरे यार मैंने व्हाट्सअप नंबर डाल दिया तो वो पब्लिक हो जाएगा, नहीं, आपका वहाँ पे व्हाट्सअप नंबर आपके अकाउंट में बिल्कुल भी पब्लिक नहीं होता है। आप प्रोफाइल में व्हाट्सअप नंबर मत डाल दीजिए, पर सेटिंग में सेफ्टी के लिए वो ऑप्शंस होता है आपका व्हाट्सअप नंबर या आपका जीमेल, राइट। तो आपको वहाँ पे डायरेक्टली मेल आ जाएगा कि आपने ये अकाउंट ट्राई किया है क्या अनदर डिवाइस पे। अगर आपने ये किया होगा तो आपको उसका 4 डिजिट या 6 डिजिट कुछ कोड आता है, वो कोड सिर्फ आपके पास होता है, वो कोड किसी और के पास नहीं जाता है। तो आप वो अर्जेंट अभी के अभी वो स्टार्ट कर दीजिए आपका मेल और कॉन्टैक्ट नंबर, तो अगर किसी भी
अदर डिवाइस पे कोई आपका अकाउंट लॉगिन करने की कोशिश कर रहा है तो वो आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगा, राइट? या Yeah, thank you, Sneha ma'am, and thank you, Ritu ma'am. So, as you rightly said, you know, most of our problems, we will get solution in our settings. So, it will definitely help our viewers. And due to time, we won't be able to extend much. So, we will go for final closing. So, Ritu ma'am, आपकी तरफ से जो नए influencers या कोई सोच भी रहा है, तो उनके लिए एक final thought और कुछ inspirational thought जो कि उनको पुश करेगा इस चीज के लिए आगे। सी कभी भी लेट गो नहीं करना, हमेशा डटे रहना कि हमें ये काम करना ही है। नेगेटिव कमेंट्स आए, चाहे आपको स्टार्टिंग में स्ट्रगल करना पड़े, स्टार्टिंग में लोग बहुत बोलेंगे कि फ्री में काम करो, बार्टर में काम करो, तो ये सारी चीजें आपको हेल्प करेगी आपका प्रोफाइल बिल्ड करने के लिए। बट वंस यू आर प्रीटी कॉन्फिडेंट कि नहीं, अब इसके आगे मैंने इतनी मेहनत की है, अब मुझसे बार्टर काम नहीं होगा या फ्री काम नहीं होगा, देन आपको डटे रहना पड़ेगा कि नहीं, ये मैं करती हूँ, ये मेरा एंगेजमेंट रेट चल रहा है, एंगेजमेंट रेट है, एंड मैं उतना कॉन्फिडेंट हूँ कि मैं उतना वो प्रमोशन अच्छे से कर लूँ। सो ऑलवेज बी कॉन्फिडेंट, ऑलवेज बिलीव इन योरसेल्फ, वो बहुत नेसेसरी है। बहुत लोग आएंगे आपको अच्छा बोलने वाले और बुरा भी बोलने वाले, तो आप हमेशा अपने आप में बिलीव करिए और आगे बढ़िए, बस नेवर स्टॉप फॉर एनीथिंग। थैंक यू सो मच रितु मैम। यस नेह मैम। या Thanks a lot, sir. Any final thought from your side? Final thought यही है कि please आप वीडियो बनाना stop मत कीजिए, खुद को आप हीरोइन ही समझिए या हीरो ही सम। और आप बेस्ट ही रहोगे, लाइक जैसे रितु मैम ने कहा कि हाँ स्टार्टिंग में आपको बार्टर आते हैं, मुझे भी बहुत बहुत वो छोड़िए मत, थोड़ा सा वो स्टार्ट रखिए, जैसे आप बार्टर करोगे उसके बाद आपको पेड भी मिलेगा। तो यस, मेरी तरफ से जितने भी कंटेस्टेंट हैं उनके लिए गुड विशेस। हाय, हो गया सेशन कंप्लीट? या यस। ओके, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, वी रियली अप्रिशिएट योर एफर्ट्स, और जो भी चीजें आपने इनसाइट्स दी है कैंडिडेट्स को वो काफी यूजफुल रहेंगी। और हमारा भी प्रयास यही है कि जो भी एस्पिरेंट इन्फ्लुएंसर्स है आप जैसे लोगों के साथ जुड़े। आपने जैसे सही कहा था कि ऐसे प्लेटफॉर्म्स नहीं है, इवन इन्फ्लुएंसर्स भी उनके कंटेंट को डिलीवर करने के लिए लाइव जाते हैं स्पेसिफिकली अगर देखा जाए। बट आई वांट मे बी इसके थ्रू भी मैसेज जाए जितने भी इन्फ्लुएंसर्स से, आप प्लीज आपके फेलो एस्पिरेंट इन्फ्लुएंसर्स को गाइड कीजिए, मेंटोर कीजिए, भले ही एक प्रोफेशनल वे से कीजिए, उसको भी हम लोग एक प्रोफेशनल टच दे सकते हैं डेफिनेटली। एंड इट्स अ काइंड ऑफ, मैं ये नहीं बोल सकता कि फुल फ्लेज हमेशा वही सिनेरियो रहेगा, एज अ करियर यू कैन ऑप्ट, बट एटलीस्ट अ सेकंड करियर यू कैन ऑप्ट इट जिस हिसाब से, क्योंकि देखोगे तो ये 3 साल में काफी बड़ा है, ट्रेंड हुआ है। इससे पहले ये ना तो टर्म किसी को पता था, ना ही इस इंडस्ट्री के बारे में जानकारी किसी को भी थी, बट अभी ये सारा ट्रेंड चला है और करियर और कमर्शियल एस्पेक्ट्स इसमें बढ़े, तो नेवी नेवर नो, आगे कुछ अलग प्लेटफॉर्म होंगे, जैसे टिकटॉक से स्टार्ट हुआ था सबका जर्नी, फिर जाके अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे हम लोग आ रहे हैं, तो उसी तरीके से एज अ करियर बढ़ा सकते हैं। सो थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू, इट वॉज रियली वंडरफुल टू हैव टाइम विथ यू, एंड योर इनसाइट्स वर रियली हेल्पफुल फॉर एस्पिरेंट इन्फ्लुएंसर्स। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। बाय Cosmo People, helping change.